ये कम रहमत अल्लाह ताला की, अल्लाह ताला ने हमें पहले ही बता दी जो सीन होने वाला है। तो जो अकल वाले लोग हैं क्या करना चाहिए, ये अभी से तैयारी करो। अल्लाह ताला फरमाते हैं ना, कलीलन मा तज़क्कर, या अल्लाह या अल्लाह, खुदा की कसम, इट हिट्स एज अ हैमर, आपके दिल में हथौड़ी लगती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम बहुत कम नसीहत पकड़ते हो। व्हाट मोर डू यू वांट, और तुम चाहते क्या हो? इतना कुछ खोल खोल के तुम्हारे सामने पेश कर दिया गया। ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे नफ्सी नफ्सी, और आपको पता है ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आता है, अल्लाहु अकबर, ईसा अलैहिस्सलाम जब कहेंगे ना कि मुझे आज अपनी फिक्र है, नफ्सी नफ्सी, वलम यज़कुर ज़म्बन, हदीस के अल्फाज है, वो अपना कोई गुनाह नहीं बताएंगे। ही इज अ पर्सन जिसने कोई गुनाह नहीं किया, कोई गलती भी नहीं की हुई, हालांकि कोई नबी गलती नहीं करता।